नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। मैं डॉक्टर मनदीप। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही अच्छी औषधि लेके आया हूँ। ये आयुर्वेद की बहुत ही बेस्ट औषधि है जिसका नाम है वर्धमान पिपली रसायन। तो चलिए आज इस वीडियो में हम जानेंगे वर्धमान पिपली रसायन क्या है, इसका कितनी मात्रा में प्रयोग करना है। तो देखते रहिए वीडियो को एंड तक। आप देख रहे हैं डॉक्टर मनदीप नॉलेज हब। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगा हुआ बेल आइकन का बटन जरूर हिट कर लें ताकि जो अगली आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। वर्धमान पिपली रसायन क्या है दोस्तों? वर्धमान पिपली रसायन शब्द को हम तोड़कर पढ़ेंगे। सबसे पहले जानेंगे वर्धमान शब्द का आयुर्वेद में क्या अर्थ है। दोस्तों, वर्धमान शब्द का आयुर्वेद में अर्थ है ऑर्डरली इन इंक्रीजिंग डोज, यानी कि रोजाना औषधि की मात्रा को बढ़ाने को आयुर्वेद में वर्धमान कहा गया है। पिपली दोस्तों, पिपली आयुर्वेद की बहुत ही अच्छी औषधि है जिसका प्रयोग किसी भी बीमारी की रोकथाम करने के लिए या फिर उस बीमारी को जड़ से खत्म करने के लिए किया जाता है। इसका जो मेडिकल नेम है पाइपर लॉन्गम है। इंग्लिश में इसे लॉन्ग पेपर कहा जाता है। संस्कृत में इसे कणा कृष्णा वैदेही कहा जाता है और हिंदी में इसे पिपली कहा जाता है। दोस्तों, इस औषधि का प्रयोग सर्दी, खांसी, जुखाम, बुखार, पेट के रोग जैसे कि इंडाइजेशन, भूख न लगना और उसके अलावा शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए इस औषधि का प्रयोग किया जाता है। ये बहुत ही अच्छा एंटीऑक्सीडेंट द्रव्य है। अब बात करते हैं रसायन शब्द का आयुर्वेद में क्या अर्थ है। दोस्तों, आयुर्वेद में रसायन उसको बोला गया है जैसे कोई भी हम ऐसा आहार द्रव्य लेते हैं या फिर कोई भी ऐसा औषध द्रव्य लेते हैं जिसके प्रयोग से हमारी आयु बढ़ती है या फिर हमारे शरीर की इम्यूनिटी बढ़ती है, स्मरण शक्ति बढ़ती है, बुद्धि का विकास होता है, शरीर की ओज की वृद्धि होती है। इसको आयुर्वेद में रसायन कहा गया है। तो अब आप समझ ही गए होंगे कि वर्धमान पिपली रसायन का आयुर्वेद में क्या अर्थ है। तो चलिए अब बात करते हैं कि इस औषधि की कितनी मात्रा आपने लेनी है, कितनी मात्रा में इस औषधि का प्रयोग करना है। दोस्तों, पहले दिन हमने एक पिपली फल लेना है जिसमें छोटी पिपली हमने लेनी है और साथ ही हमने 250 ml गाय का दूध लेना है। इस पिपली फल को 250 ml गाय के दूध में उबालना शुरू कर दें। जब दूध उबल कर आधा बच जाए तो दूध को आग से उतार लें, थोड़ा ठंडा होने दें और इस पिपली फल को चबाकर खा जाएं और ऊपर से दूध पी लें। दूसरे दिन आपने 2 पिपली फल लेने हैं और उस गाय का दूध सेम 250 ml आपने लेना है और उसको उबालना शुरू कर दें। जब दूध उबल कर आधा बच जाए तो दूध को उतार कर ठंडा कर लें और 2 पिपली फल चबा कर खा जाएं, उससे ऊपर से दूध पी लें। ऐसे ही आपने तीसरे दिन 3 पिपली फल लेने हैं, चौथे दिन आपने 4 पिपली फल लेने हैं, 5वें दिन 5 पिपली फल, छठे दिन 6 पिपली फल, 7वें दिन 7 पिपली फल। दूध की मात्रा 250 ml ही रहेगी और उसमें ऐसे ही आपने उबाल कर साथ ही साथ जब दूध ठंडा हो जाए तो पिपली फल को निकाल के खा लें और उसके ऊपर से दूध पी लें। अब 8वें दिन आपने 7 पिपली फल सेम लेने हैं। अब हमने इस क्रम को घटाना शुरू कर देना है। 9वें दिन आपने 6 पिपली फल लेने हैं और उसको सेम दूध की मात्रा में उबालना है और 10वें दिन 5 पिपली फल, 11वें दिन 4 पिपली फल और 12वें दिन 3 पिपली फल, 13वें दिन 2 पिपली फल और 14वें दिन 1 पिपली फल। इस तरह पहले आपने डोज को इंक्रीज करना है और उसके बाद डिक्रीज करना है, यानी कि टोटल 14 दिनों तक आपने इस औषध का प्रयोग करना है। जिनको सर्दी, खांसी, जुखाम, बुखार रहता है, जहाँ बहुत समय से आपको खांसी चल रही है, अस्थमैटिक प्रॉब्लम है, तो वो लोग इसका प्रयोग जरूर करें। और जिन बच्चों को जैसे सुबह उठते हैं छींकें लग जाती हैं, बहुत जल्दी बीमार पड़ जाते हैं, वो बच्चे भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं इसमें आपने क्या क्या परहेज करने हैं। दोस्तों, किसी भी औषध के साथ साथ परहेज का होना बहुत ज़रूरी है, तभी वो औषध लाभकारी हो पाती है। सबसे पहले हमने जितने भी खट्टी तली तीखी चीज़ें हैं जैसे कि पिज़्ज़ा, चाउमीन, बर्गर, बाहर की चीज़ें, ये सारी बंद कर देनी है। जब ये औषध का आप प्रयोग कर रहे होते हैं तो उसके साथ साथ आपने सुपाच्य भोजन लेना, यानी कि जो भोजन जल्दी पच जाए वो आपने खाना है। बहुत छोटे बच्चों को ये आपने औषधि नहीं देनी है। और उसके बाद जिन लोगों को पेट में गर्मी रहती है, जहाँ फिर पित्तज प्रकृति वाले लोग हैं, तासीर गर्म रहती है, वो लोग इसका प्रयोग करने से पहले अपने चिकित्सक की सलाह जरूर ले लें, उसके बाद इस औषध का प्रयोग करें।
तो ये थी आज की हमारी वीडियो, जो हम आपको वर्धमान पिपली रसायन के बारे में बताना चाहते थे। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, और इस वीडियो को उन लोगों तक शेयर करें जिन लोगों को इसकी ज़रूरत है। तो देखते रहिए डॉक्टर मनदीप नॉलेज, हम आपके लिए बहुत ही अच्छी वीडियो आगे लेके आते रहेंगे। तो मिलते हैं आपको अगली वीडियो के साथ। खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए। डॉक्टर मनदीप नॉलेज आप जरूर देखते रहिए। थैंक यू सो मच।